इस लड़के को भगवान ने इतना सुंदर बना दिया है कि जब यह लड़का स्कूल में पढ़ने के लिए जाता था तब सभी लड़कियां इस पर फिदा हो जाती थी। इसलिए ये लड़का अपने चेहरे पर कई तरह के लेयर लगाकर चलता था ताकि इसके चेहरे को कोई देख ना ले। लेकिन दोस्तों आओ आज इसके चेहरे को साफ करके देखते हैं आखिर इतना सुंदर लड़का कौन है। दोस्तों ये आखिरी लेयर है, लेकिन इसके चेहरे को देखने से बेटा आज जो भी इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसे रास्ते में 10 रुपए का नोट मिलेगा। इसलिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में मेरा नाम जरूर लिख देना। दोस्तों ये रहा इस लड़के का चेहरा। अगर ये आपको सुंदर लगा हो तो इसके लिए एक लाइक कर